जाड़ा आया और हमारी खांसी शुरू। अरे अम्मा, अपनी बूढ़ी हड्डियों पे ध्यान दो। अब तुम जवान नहीं हो, बुढ़ा गई हो। अम्मा, सर्दी जुकाम जकड़ लिया और तुम कह बोल गई तो क्या होगा इस घर का? इतनी जल्दी पीछा नहीं छोड़ेंगे तुम्हारा। हमारे आगे अच्छा का खून ठंडा पड़ जाता है। सर्दी का चीज है। जो भी, हम तो बहुत जवान हैं।